आज मेरी दुकान पे एक भैया अपना फोन रिपेयर कराने आते हैं और उनके पास एक ऐसा फोन था जो कि इसी साल लॉन्च हुआ था और उसकी हालत काफी खराब थी। अब भैया मुझे बताते हैं कि ये फोन ट्रैक्टर के नीचे आ गया तो इसे सुधारना बहुत जरूरी, क्योंकि वो नया फोन अफोर्ड नहीं कर सकते और इस फोन की अभी EMI पूरी नहीं हुई है। फिर मैं फोन के बैक पैनल को खोलता हूँ तो मुझे उसमें एक भी स्क्रू दिखाई नहीं देता, जिसके कारण मुझे लगता है कि ये फोन शायद मुझसे पहले भी किसी को दिखाया गया है। खैर इसके बाद जब मैं साइड पैनल को ओपन करता हूँ तो मेरी नजर फोन के मदरबोर्ड पर पड़ती है और इसका मतलब था कि भाई के फोन पे ऑलरेडी काम हो चुका है जो कि सक्सेस नहीं हो पाया। फिर मैं भाई को बताता हूँ कि भैया उनके मदरबोर्ड पर ऑलरेडी काम हो चुका है और इस पे दोबारा काम करने के बाद भी इसके चालू होने की संभावना काफी कम है, इसलिए फोन को पैक करता हूँ और उसे भाई को दे देता हूँ।